this place because it was too close to our hostel. So we think we should not miss this opportunity. So in the morning session we are going to hit that. You can see in the middle of that building, we are gonna hit that dongle. Yeah, just at the entrance of the Bhamsamudra Caves. I don't know, but I have written in Marathi over there. So just consulting with a local guy over there on Kuti, he recommend us to enter into the wild through this. So we are gonna enter. Guys, as you can see, we have reached the mountainous terrain. Not much narrow trails, you can see. Yeah, of course, sir. Now we are on the into the wild again. Into the wild. On the foothill of that Bhandara. Not Bhandara, sir. This is Bhamsamudra Cave. Yes, Bhamsamudra Cave is on that Bhandara. Okay. यहाँ का जो व्यू है वो अल्टीमेट है भाई साहब, भंडारा वाले से तो कुछ ज़्यादा ही अच्छा है। पहाड़ चढ़ते हुए आवर ट्रैकर, माउंटेनस ट्रैकर कनिष्क सर। Guys, as you can see, the breeze is too fast and the track is so narrowing as we are climbing up uphill, and you can see our I don't know whether he's really tired or he's just showing the toughness of this track. Running out of time, that's why we are making it fast. And उसके चक्कर में क्या अपनी सांस अपनी लगी पड़ी है। चले आगे चला। This is I can say this is race against time है। भाई भामचंद्र के साथ जाओ, ये देख रहे हो? वो पहाड़ चढ़ के आ गए हम वहाँ से, और ये पहाड़ अभी खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। देखो कितना ऐसे टॉप के बस थोड़ा सा रह गया है। ओ भाई साहब, ओह या फाइनली द केव्स आर हियर। यू कैन सी द हाइट ऑफ दिस माउंटेन एंड वी आर जस्ट इन फ्रंट ऑफ ऑल दोस केव्स। भामचंद्र भगवान, प्रीस्ट इज ओवर देयर, ही इज डूइंग हिज रेवलरी आरती एंड यू कैन सी गाइस देयर इज अनदर टेंपल इन द मिड ऑफ दैट एरियस रॉक। सो व्हाट्स द नेक्स्ट प्लान सर? I'm going towards there. We should go uphill because we have, I don't think we are, you know, exhausted, and if we are exhausted also we should pushing our limits. Yeah, I am pushing over my limits, already exhausted, but no issue. अगर यहाँ तक आए हैं तो वहाँ भी जरूर जाएंगे। और आप लोग जैसे देख सकते हैं जो भामचंद्र केव्स हैं, एक्चुअली ये केव, ये जो केव वाला ही एरिया है, ये जो आप यहाँ मंदिर देख रहे हैं ये भी एक केव है। इट्स अ काइंड ऑफ केव। केव के अंदर इन्होंने साधक निवास बढ़िया बना रखा है ये। और ऊपर वो मंदिर, दूसरी केव है उसमें भी एक मंदिर बना रखा है। तो चलते हैं मेरे ख्याल से। ओके सर, आफ्टर यू। आपको पास से दिखाते हैं। खतरनाक वाला रास्ता तो यहाँ से शुरू होता है भाई, लेकिन एडमिनिस्ट्रेशन ने स्टेयर्स लगा रखी, साथ में रेलिंग दे रखी है। बट इन केस अगर रेनी सीजन में यहाँ आना हो तो माइट बी रिस्की, लिटिल बिट रिस्की।
Yeah, it's give a feel of mountaineering. Yeah, I think it's a very good track for, you know, rock climbing. Yeah, would you like to try here? We can give a short demo to our viewers. Yeah, so look at guys, Pankhtisar are doing mountain climbing. He is a very well mountaineer. Look at the tactics he had made his mind. But sir, I think we should go towards temple. Okay. Because it's too late. Okay. Viewers had seen your demo. Yeah, with rope. आप बिना रस्सी के इतना खतरनाक डेमो दे रहे हो, रस्सी के साथ तो आप सीधा ही चढ़ जाओगे. सो व्यूअर्स, आपको एक बात बताना चाहूँगा, एक निक सर बहुत ही अच्छे माउंटेनियर्स भी हैं, क्योंकि एवरेस्ट पे भी गए हैं. मान नहीं रहे, एक बार फिर से कुछ और करना चाह रहे हैं. लिव इट सर. क्या इट कैन बी ट्रिकी? Maybe next time with proper gears and equipment. Bhagirathi Kund. Yeah, look at the beauty. देखो तो सी किस शेप में है यहाँ पे, और इस कुंड में थोड़ा बहुत पानी है अभी भी. Ride on Bhagirathi Kund यहाँ पे लिखा है. And actually ये हो सकता है इसका बहुत ही rich एक history होगी. हम इतना ज़्यादा तो जानते नहीं हैं, बट डेफिनेटली इट हैज़ सम इम्पोर्टेंस, वेरी वाइटल इम्पोर्टेंस इन हिंदू माइथोलॉजी. माइट बी. लेट्स गो द टेंपल. वी हैव टू पुट ऑफ आवर शूज, आई थिंक सो. इट्स अ हिंदू टेंपल, सो पीपल हैव रिमूव देयर शूज ओवर हियर, सो वी आर आल्सो रिमूविंग आवर शूज हियर, एंड आफ्टर देन let's go to temple. Guys can see temple is over there, and now it's time for the mystery. Wow, look at the view guys. This is awesome and amazing. Wow. So, डेढ़ घंटे की मेहनत का ये इनाम तो बनता था. Definitely. क्या जबरदस्त नज़ारा है यहाँ से. वो रहा वो ट्रैक जिससे हम अभी चढ़ के आए हैं ऊपर, इस तरह से घूम के, और हम बिल्कुल मिड ऑफ दिस माउंटेन है, और जितना नीचे है उतना उससे ज़्यादा ऊपर है. और क्या नज़ारा बन रहा है इन द मॉर्निंग में. लेकिन पोल्यूशन क्या है, सब कुछ स्पॉइल कर रहा है. अगर ये स्मोक ना हो तो कितना अच्छा व्यू दिखेगा यहाँ से. वी डोंट क्विट, और हमने डिसाइड कर लिया भाई, अब तो टॉप ऑफ दिस डोंगर जाके रहेंगे. और भाई साहब यहाँ पे चढ़ना थोड़ा मुश्किल हो रहा है, लेकिन कनिक सर जो कि एक एवरेस्टर है, या वो तो ऐसे चल रहे हैं जैसे गांव में घूमने आए हो. वो देख रहा हूँ भाई, आप भूखे भूखे सर. स्लीपर है ये, क्या दिखा रहा है? कहीं ऐसा दिखा रहा है कि रास्ता कितना कठिन है. हाँ, लोगों की चप्पलें भी टूट जाती हैं. बिल्कुल सर, बिल्कुल, ये रास्ता ही ऐसा है. बट हम लोग शूज पहन के आए, हम चल सकते हैं. बिल्कुल, हमें रुकने की आवश्यकता नहीं है. सो दिस इज अ लेसन कि जब भी पहाड़ पे आओ चप्पल में ना आए. मैं बिल्कुल एग्जैक्टली इसीलिए मैंने दिखाया था. हाँ, लोग क्या करते हैं, अपने आप को तुर्रम खा समझ के, अरे हम चल देंगे सैंडल में, हम तो वहाँ वहाँ गए हैं, यहाँ गए हैं. तो एक मेरी एडवाइस है, आप रिवर्स करें, पहाड़ को कभी छोटा नहीं समझना चाहिए. पहाड़ हमेशा सबसे ऊपर रहता है. बिल्कुल, इज्जत करनी चाहिए. इसलिए लोग पहाड़ों को पूछते हैं. यहाँ भी ये क्या है लोगों का, किसी बहाने इन पहाड़ों को बचाया जाए इंडस्ट्रियलाइजेशन से. शायद इसीलिए मंदिर लोगों ने पहाड़ों के ऊपर बना रखे हैं.
में स्ट्रगल दिख रहा है। बिल्कुल, अब सांसें, सांसों की जो फूलने की रफ्तार है वो बढ़ती जा रही है। सांसों का तो पता नहीं था पर आज ना, बट गाइस द टाइम हैज कम फॉर व्हाट वी आर स्ट्रगलिंग सिंस 2 hours. आई थिंक दिस विल बी द जेनिथ पॉइंट ऑफ दिस हिल, दिस डोंगर। लेट्स सी इज दिस द टॉप और नॉट, बी विद अस। आई थिंक वी हैव कंप्लीटेड 90%, इट्स ओनली 10% रिमेनिंग। गाइज देखिए, ऐसी ट्रैक में हिम्मत भी टूटती है बीच बीच में, पर एक साथी का काम है कि अपने दूसरे साथी को लेके चले। भारती साहब कम ऑन, आज सो गाइज आई थिंक दिस इज द एंड ऑफ दिस ट्रेल। नाउ यू विल सी टेंटन, वी आर एट द टॉप, वी आर एट द टॉप एंड एवरीथिंग इज बिलो अस। इट्स वर्थ इट, इट्स वर्थ इट। सी द एरिया, हमारी मेहनत का नतीजा हमें मिला है कि एक व्यू पॉइंट, और अभी फोटोशूट टाइम चला हुआ है, फोटोशूट साफ कैप्शंस में भी देखा होगा एक जंपिंग फोटो। लुक एट द कनेक्शन, दे आर आउट ऑफ टी शर्ट गिविंग सलमान खान पोज एंड डूइंग एक्सरसाइज, क्योंकि यहाँ इतना तेज हवा चल रहा है और इस छुट्टी मिल रहा है यहाँ पे, तो मन कर रहा है कुछ करने का। हार्ट कर देते हैं, वाओ गुड सर, इट्स गुड। फिटनेस फ्रीक कनिष्क सर यहाँ पे अपना फिटनेस का डेमोस्ट्रेशन करते हुए, आपने कभी ऐसी चीज ट्राई की है, मैंने भी की है और सर भी कर रहे हैं, और आप लोग भी कभी ऐसे पहाड़ के ऊपर आओ तो जरूर ट्राई करो। ओपन वाइड ग्रास फील्ड है ऑन द टॉप ऑफ दिस टॉन्गर, और ऐसे लग रहा है किसी हॉलीवुड मूवी के सेट पे आ रखे हैं। देखो तो क्या मस्त लग रही है ना घास, और इतनी घास हमारे यहाँ होती तो अब तक गांव वाले सारी काट के ले जाते हैं। बड़ी यहाँ की ड्यू टू इंडस्ट्रियलाइजेशन इस घास की कोई कदर नहीं है। पहाड़ों में तो भाई इतनी घास मिल जाए तो गांव वाले टूट के पड़ेंगे। क्यों सर, आपके यहाँ भी है क्या ऐसा? हमारे यहाँ तो ढांग मिलते हैं, जो हमारी घर की गृहणियाँ हैं वो ढांग में जाती हैं, घास काट के लेके आती हैं पशुओं के लिए, सुबह से शाम हो जाती है उनको। और कई बार तो रास्ता इतना डेंजरस होता है, उसमें गिरने का भी डर रहता है, एक्सीडेंट्स भी हो जाते हैं कभी कभी। तो मतलब माउंटेनियरिंग आपके बचपन से आपके खून में है? मैं तो पैदा ही अब हम लोग पहाड़ में हुए, जस्ट लाइक होम फॉर अस। यस सर, ऑफ कोर्स सर। सो दिस वाज ऑल अबाउट द माउंटेनियरिंग, बहुत अलग ही मज़ा आ रहा है इसमें रनिंग करने का। मतलब दिस टॉप ऑफ दिस डोंगर इतना बड़ा ग्रास फील्ड है, दो चौपर, दो के तीन चौपर आराम से उतर सकते हैं, यहाँ पे हेलीपैड भी बन सकता है। Now it's time to go back and we are going back towards downhill, और भी कुछ लोग हमारी तरह ठीक जिस रिपोर्ट पे मैं लेटा था वहीं पे दो लोग और भी लेट रखे हैं। सो सर वो डिफ़िकल्टी सबके लिए होती है, मैं एक्सेप्शनल केस नहीं था, वो देख लो इसके गवाह हैं वो जो बंदे नीचे आ रहे हैं, ये भी वहीं लेट गए जहाँ मैं लेट गया था।
क्योंकि वहाँ था ही सर एकदम से इतना स्टीप ग्रेडियंट की एकदम से सांस बाहर आ गई थी। वो लेते नहीं है बाकी जी, वो अपने आप की एनर्जी स्टोर कर रहे हैं, रिस्टोर, ताकि और ऊपर जा सके, फिर नीचे भी जाना है। ओके, तो मैंने भी तो ऐसे ही किया था कुछ। एनर्जी कंजर्वेशन। या ऑफ कोर्स। सो हमारा आज का जो ये लास्ट डे है पुणे का, सो हमने इसको फ्रूटफुल बना लिया है। ये भाई मेरा बड़ी है, ठीक इसी स्पॉट पे मैं भी लेटा था यहाँ आके। हाय बड़ी। ओके, दिस वे सर, दिस वे। किससे आ रहा है? जितना चढ़ना मुश्किल था भाई साहब, उतना ही उतरना भी है, और उतना मोर केयरफुल और रिस्की होता है भाई। और मेन खास बात ये है कि चढ़ते समय आपके घुटने ठंडे नहीं होंगे, उतरते समय घुटने ठंडे होंगे, क्योंकि नीज पे ज्यादा जोर पड़ता है। यह सही बात है, जो हमारे टेंडन्स पे एंकल जॉइंट्स, हमारे टेंडन्स जो रहते हैं, मसल्स स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं, सो उतरते समय ज़्यादा डिफिकल्ट देता है। और कभी ट्रैकिंग के बाद आपको अगर दर्द हुआ, तो वो ट्रैकिंग चढ़ने की वजह से कि नहीं, वो होता है उतरने की वजह से। उतरते टाइम हमारे जो टेंडन्स हैं, हमारे लिगामेंट्स हैं, वो टॉर्न हो जाते हैं। आप तो माउंटेनियर हो, कहीं से भी कूद के चले जा रहे हो, मैं कैसे आऊँ? मुझे तो रेंग रेंग के आना पड़ेगा ऐसे। ओए भाई भाई, देख रहे हो डेमो एवरेस्टर क्या क्या कर सकता है। और कनिष्क सर साथ में है, तो एक तो मुझे टेंशन नहीं है, अगर मैं कहीं नहीं उतर पाया तो वो मेरे को कंधे पे उठा के उतार देंगे। उतार देंगे ना सर? आपका वेट कितना है? वेट तो मेरा अराउंड 80 kg है। हो जाएगा फिर। ओके, फिर मैं टेंशन पड़ी हूँ सर, अगर आप मेरे को उठा के ले जाएंगे। ओह इजी सर, इजी। क्योंकि जो माउंटेनियर होता है वो सिर्फ खुद ही नहीं, उसकी जवाबदारी होती है, जो उसके साथ साथी गया होता है वो उसको भी उठा के पहाड़ से नीचे ले आता है। सो आई एम टेंशन फ्री, मेरे साथ एक माउंटेनियर है एंड ही इज़ कैपेबल ऑफ पिकिंग मी अप टुवर्ड डाउनहिल। बट ऐसी नौबत में आने नहीं दूंगा सर, इतना तो मोटिवेशन रखता हूँ आपके साथ। टुडे और आज की हमारी लोकल रेसिपी में है यहाँ की कचौड़ी, ग्रीन चिली इज ऑल्सो हियर सर। आज हम ये ट्राई कर रहे हैं, यहाँ का लोकल कचौड़ी है बसूली मार्केट में। सो गाइस, आफ्टर बर्निंग अराउंड 1000 कैलोरी, जो मेरा हेल्थ ऐप है आईफोन का, ये शो कर रहा है कि हमने 1000 कैलोरी से ज़्यादा बर्न कर लिया है। अराउंड हमारा 15 किलोमीटर अप एंड डाउन हो गया है और वापस पहुँच गए हैं, और ऑलमोस्ट हम फिर जनरल इलेक्ट्रिक के सामने से। सो इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। अच्छा लगा हो दोस्तों तो लाइक ज़रूर करना इस वीडियो को, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सो से बाय बाय बाय, मीट अगेन, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में। तब तक विद न्यू प्लेस एंड न्यू वाइब्स। गुड, टाटा, बाय बाय।